अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है सब भाई ठीक ठाक। माशाल्लाह अज जुम्मा मैं जुम्मा सारिया भाइयों अज जुम्मा मुबारक है। कबूतर शबूतर ने ते अज माशाल्लाह कबूतर अं भी डाए ने। ए चेक करो जी, आ जोड़ी डे उड्डन माशाल्लाह, ए चेक करो। बाकी अज जुम्मा शुम्मा धुप्प शुप्प भी चंगी लगी है, कबूतर भी कड्ढे ने बाहर। बाकी तुहानू अंडे विखाने माशाल्लाह जुम्मा भी अज तुहानू बच्चे अंडे विखाने। अंडे दो अंडे आए ने माशाल्लाह, ते दो ही है ने ते एक हो जे लभ गया। है कबूतर शबूतर है अपने चेक करो। भी बच्चा घर दे निकले इन्हें पिछों 5 बच्चे घर दे ने, भी बच्चा घर दा ये पर डैमेज हो गया। बाकी माशाल्लाह अपने कबूतर शबूतर ने चेक करो, चोगा लै रहे कबूतर। बाकी सब भाइयों जुम्मा मुबारक है।